हट की नहीं भी रहा है बरखा है। मुश्किल है यार, लगता नहीं है मैंने कि आज बहुत बुरा हाल है जी। बहुत बुरा। हिमाचल में इतना बुरी तबाही मैंने आज तक, मैं भी साहब जी कम से कम कितने हो गया, मैं हो गया कम से कम 35 साल है। नहीं यार साहब लाल से मैं हो गया जी 48 साल का ही। मुझे लग रहा है बरखा जाएंगे है, प्रलय हो जाएगी इस बार ये प्रलय हो सकती है और प्रलय हो चुकी है। उसकी शुरुआत कई दिनों से, 1 महीने से हो रही है। हाँ। और ये चिल्ला तो नहीं गिर जाएंगी हमारे ऊपर? ये चीले हाँ। ये हमें पूछ के थोड़ी गिरेगी यार। आहो, चलो फिर आज हम घूमते हैं। घूमने नहीं यार, मेरा वो जरा दूध वाला